So today what we are going to start, we are going to start with the refraction through a curved surface. Now the first thing that we need to understand is what do we mean by curved surface. So kya hota hai bhai curved surface? Curved surface किसी spherical surface से काटा हुआ हिस्सा. यहां पे तुम देख रहे हो कि spherical bowl रखा हुआ है, ठीक है? तो इस spherical bowl से अगर मैं कोई हिस्सा काट के निकाल दूं, तुमने देखा मैंने निकाल दिया, दो अलग अलग हिस्से निकाल दिए, तो ये जो दो हिस्से निकल के तुम्हारे सामने आ गए, ये हिस्से क्या कहलाते हैं? दिस इज व्हाट इज नोन एज कर्व्ड सरफेस. सो दिस इज अ कर्व्ड सरफेस. सिमिलरली दिस इज आल्सो अ कर्व्ड सरफेस. सो व्हाट इज अ कर्व्ड सरफेस? कर्व्ड सरफेस हैपेंस टू बी अ पोर्शन कट आउट फ्रॉम एनी स्फेरिकल सरफेस. So from any spherical surface, if I cut out a portion of it, so that portion is going to serve as a curved surface for us. So yahan se kuch portion nikal diya, idhar se kuch portion nikal diya, that what becomes a curved surface for me. Now there are two different types of curved surface, theek hai na? What are those two different types of curved surface? One is known as convex curved surface. Another one is known as concave curved surface. तो बच्चों curved surface दो तरह के होते हैं, एक को कहते हो convex और एक को कहते हो concave. तो अगर मैं तुमसे पूछूं कि identify करो, अगर मैं कोई एक surface बना दूं और तुमसे पूछूं कि इसको identify करो कि ये surface किस तरह का curved surface है, convex curved surface है कि concave curved surface है, तो कैसे बताओगे कैसा surface है, convex है कि concave है? सर किसके रिस्पेक्ट में बोलना है? इधर से भी तो आ सकती है रे, उधर से भी आ सकती है. बिल्कुल सही. ये डिपेंड करता है कि किस डायरेक्शन से रे ऑफ लाइट स्ट्राइक कर रही है. अगर रे ऑफ लाइट स्ट्राइक्स द बल्जिंग पार्ट, देख रहे हो इसमें क्या है, रे ऑफ लाइट किसमें आके स्ट्राइक कर रही है? दिस इज द बल्जिंग पार्ट. सो इफ द रे ऑफ लाइट कम्स एंड स्ट्राइक्स द बल्जिंग पार्ट, देन द कर्व सर्फेस इज नोन एज कॉन्वेक्स कर्व. कॉन्वेक्स. So this becomes the convex curved surface if the ray of light comes and strikes the bulging part, whereas if the ray of light comes and strikes the cavity part, this is the cavity part, so then it is going to be known as concave curved surface. So in fact the surfaces can be both, any curved surface can act as both. It can act as a convex curved surface, it can act as a concave curved surface. The nature of the curved surface will be defined with the help of the fact on which part does the ray of light comes and strikes. If it comes and strikes the bulging part, it is going to be referred by us as convex curved surface. If it comes and strikes the cavity part, then it is going to be known as concave curved surface. Now there are certain more terms that you need to understand before we move on. Hello. For getting the expression. So before we move on to obtain the expression for Snell's law for curved surfaces, so we need to understand certain more terms which are going to be useful in deriving that expression. Now the very first term that you need to understand is such as center of curvature, radius of curvature, pole, etc. So let me just begin one by one with that. So what you can see, what I'm doing, I'm cutting a portion of any spherical part, and the portion so obtained, you can see this portion that I've obtained is going to be referred by us as curved surface. ये जो portion मैंने cut कर लिया बच्चों, इसी portion, cut portion को हम लोग क्या कहते हैं? हम लोग इसको कहेंगे curved surface. ये कर्व्ड सरफेस किसी स्फीयर से काटा हुआ है ना, ये देख लो रेड कलर का जो मैंने स्फीयर ड्रॉ किया है, इसी से तो मैंने इतना हिस्सा काटा, ये जो हिस्सा काट के मैंने अलग किया हुआ है, ये हिस्सा, ये इसी स्फीयर का कटा हुआ हिस्सा है. तो जो इस स्फीयर का सेंटर होगा, ठीक है ना, ये स्फीयर का सेंटर है जो ब्लिंकिंग डॉट है या सी से जिसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, दिस इज द सेंटर ऑफ द स्फीयर ऑफ विच दिस कर्व्ड सरफेस वॉज अ पार्ट ऑफ.
is going to be referred by us as the center of curvature of the curved surface. Am I clear? Yes, sir. Is that clear? Yes, sir. The center yes, of the sphere yes, of which this curved surface was a part of is going to be referred by us as the center of curvature. Similarly, the radius of the sphere of which the curved surface was a part of is going to be referred by us as radius of curvature. And this is going to be denoted by small, it is going to be denoted by capital R. Center of curvature is going to be denoted by capital C. So, ye dono baatein samajh mein aa jaani chahiye. Ek term tha center of curvature aur dusra term tha radius of curvature. Yes, sir. Ye jo curved surface tumne nikala, uska jo center portion hai, mid point jo hai, wo kehlata hai pole. तो मिडिल पॉइंट या मिड पॉइंट या सेंटर पॉइंट ऑफ द कट कर्व सरफेस जो तुमने कट जो कर्व सरफेस को जो काट लिया उसका जो सेंटर पॉइंट है उसे हम क्या कह रहे हैं पोल एंड इट इज गोइंग टू बी डिनोटेड बाय पी इज दैट क्लियर ओके सर नाउ यस सर अ लाइन मोस्टली द हॉरिजॉन्टल लाइन ठीक है अ लाइन व्हिच इज जॉइनिंग द पोल and the center of curvature and extended well beyond. देख रहे जो blinking black color की line है, a line joining the pole, center of curvature and extended well beyond is going to be called as principal axis, and this is mostly going to be a horizontal line. ठीक है? So a line which is joining the pole and the center of curved center of curvature. And dividing the curved surface into two equal halves and extended well beyond, extended on the both side, is termed as principal axis. And this is mostly going to be horizontal. ठीक है? अगर तुम्हारा curved surface ऐसे रखा हुआ है, तो ये इसका center point ये हो गया, बच्चों ये pole हो गया. ठीक बात है कि नहीं ठीक बात है? ठीक है. और अगर मैं अब यहाँ पर एक line draw करूँ. अच्छा अब इस कर्व सरफेस का सेंटर किधर लाई करेगा अरे भैया इसका सर्किल कंप्लीट करके देखो ना ऐसे कुछ सर्किल कंप्लीट होगा बिल्कुल ठीक है यूं करते हुए कहीं इमेजिनरी सर्किल ड्रॉ कर लो तो उसका सेंटर कहीं यहां कहीं लाई कर रहा होगा तो अब पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर को जोड़ने वाली लाइन देख रहे ऐसे हेलो सर हाँ बेटा सर आवाज कट गई है आवाज कट गई हम कह रहे हैं पोल से सेंटर ऑफ कर्वेचर को जोड़ने वाली लाइन दिख रही है सेंटर ऑफ कर्वेचर को जोड़ने वाली लाइन व्हिच इज एक्सटेंडेड वेल बियॉन्ड इज गोइंग टू बी रेफर्ड बाय अस एज द प्रिंसिपल ऑफ या प्रिंसिपल एक्सिस ये बात हो गई अब इस केस में इट इज नॉट नेसेसरली गोइंग टू बी अ हॉरिजॉन्टल लाइन Can you see? इस केस में कैसी हो गई है वर्टिकल लाइन हो गई है सो प्रिंसिपल एक्सिस कैन बी हॉरिजॉन्टल प्रिंसिपल एक्सिस कैन बी वर्टिकल इट डिपेंड्स अपॉन हाउ यू हैव प्लेस्ड द कर्व सरफेस इज दैट क्लियर टू एवरीवन यस सर नाउ व्हाइल स्टडीइंग द रिफ्रैक्शन थ्रू एनी कर्व सरफेस any general matter also, if you remember, there was a term which was called as normal. The importance of the normal is that whenever the bending of the ray takes place, it either bends towards the normal if it is moving from rarer to denser medium, the ray of light, and if the ray of light is moving from denser to rarer, it moves away from the normal. And if the ray of light is moving from rarer to denser medium, it moves towards the normal. So knowing or having the knowledge of normal is very important. At the same time, you should also understand ki whether it is the angle of incidence, whether it is the angle of refraction, both these angles are defined from the normal. ठीक बात है? भाई normal की importance दोनों जगहों पे है. एंगल को भी डिफाइन करना एंगल ऑफ इंसिडेंस भी नॉर्मल से डिफाइन होगा एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी नॉर्मल से डिफाइन होगा और जो रे ऑफ लाइट है जो बेंड करती है वो या तो टुवर्ड्स द नॉर्मल बेंड करती है अवे फ्रॉम द नॉर्मल बेंड करती है डिपेंडिंग अपॉन कि रे ऑफ लाइट कैसे मीडियम से किस मीडियम की तरफ जा रही है
तो नॉर्मल किसी कर्व्ड सरफेस में कैसे ड्रॉ करते हैं, ये सीखना तुम्हारे लिए बड़ा जरूरी हो जाता है। तो नॉर्मल हम किसी भी कर्व्ड सरफेस पे कैसे ड्रॉ करते हैं, ये डिपेंड करता है, ये एक ऐसी लाइन होती है जो कि कर्व्ड सरफेस से सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ ड्रॉ कर दो। मान लो फॉर एग्जांपल मुझे इस पॉइंट पे नॉर्मल को ड्रॉ करना, देख रहे जिस पॉइंट पे ये पॉइंटर रखा हुआ है, तो इस पॉइंट पे मुझे अगर एक नॉर्मल को ड्रॉ करना है तो मैं क्या करूंगा, मैं इस पॉइंट से एक लाइन को पास करूंगा जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास कर रहा है। तो ये जो लाइन तुमने ड्रॉ कर दी ब्लू कलर की, दिस इज गोइंग टू बी रेफर्ड एज नॉर्मल। अगर मान लो मुझे इस पॉइंट पे नॉर्मल को ड्रॉ करना है तो मैं क्या करूंगा, इस पॉइंट से पास करने वाली एक लाइन और सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करती हुई चली जाए, इस पॉइंट और सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ को जोड़ने वाली लाइन जो होगी वो कहलाएगी नॉर्मल। ओके सर, तो यहां से लाइन सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास करा दो, ये नॉर्मल। अब ये नॉर्मल क्यों है, देखो भाई ये रेडियल लाइन है ना, जो लाइन सेंटर से पास कर रही हर लाइन वो रेडियल लाइन होती है। रेडियस और टेंजेंट एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आर परपेंडिकुलर टू ईच अदर। तो यहां पर भी ये रेडियल लाइन है, इसके ऊपर टेंजेंट। तो इस वजह से जिस भी पॉइंट पे तुम्हें नॉर्मल को ड्रॉ करना है तो वो एक लाइन जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास कर दोगे, दैट लाइन विल बी टर्म्ड एज नॉर्मल टू द कर्व्ड सरफेस एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। इज दैट क्लियर टू एवरीवन? So yes, any line yes, that passes sir. through the center of curvature is normal or perpendicular to the surface at the point of contact. Now, one can see I have taken a curved surface. This is the center or midpoint of our curved surface. I am calling it as a pole. And then you can see this curved surface is separating two medium. One is mu1 which is white in color, another one is mu2 which is little blue in color. Let us call this first medium as rarer, let us call this second medium as denser. And then you can see this horizontal dotted black color line, definitely this is going to be called as principal axis. Principal axis. Ab bacha ye dekho tum log, ये कर्व्ड सरफेस है ना, तो इस कर्व्ड सरफेस का मैं एक इमेजिनरी सर्किल ड्रॉ कर सकता हूं। ये डॉटेड सर्किल जो मैंने बनाया, इस सरफेस का इमेजिनरी सर्किल हो गया। तो इस इमेजिनरी सर्किल का जो सेंटर पॉइंट है ये बन जाएगा सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ द कर्व्ड सरफेस। जी सर, यस सर। और जो इस इमेजिनरी सर्किल का रेडियस है वो कहलाएगा हमारा रेडियस ऑफ द कर्व्ड सरफेस। तो ये टर्म्स इस तरह से यूजफुलनेस में आएंगे। अब अगर मुझे कोई नॉर्मल को ड्रॉ करना है तो मैं कैसे ड्रॉ करूंगा भाई, जहां से पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से अगर मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर को जोड़ दूं कोई एक लाइन से, तो ये लाइन क्या कहलाएगी, नॉर्मल टू द कर्व्ड सरफेस। यस सर, ठीक बात है। क्यों नॉर्मल था उसका कारण बताया तुम्हें कि जो ये ब्लू कलर की लाइन है रेडियल लाइन है, रेडियल के रेडियस या सेंटर ऑफ कर्वेचर के अलॉन्ग जा रही है। तो रेडियल लाइन आर ऑलवेज टेंजेंट के परपेंडिकुलर होती है, रेडियल लाइन इज ऑलवेज परपेंडिकुलर टू द टेंजेंट लाइन। तो इस वजह से ये 90 डिग्री का एंगल बना रही थी, दैट इज द रीजन व्हाई इट इज गोइंग टू बी कॉल्ड एज नॉर्मल। जी सर, क्लियर हो गई बात। सो हाउ दीज टर्म्स आर गोइंग टू कम एंड प्ले देयर रोल, दैट शुड बी वेरी वेरी क्लियर टू ऑल। नाउ हाउ टू ड्रॉ द रे डायग्राम इन केस ऑफ कर्व सरफेस, एंड दैट इज व्हाट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस टू अंडरस्टैंड। ओके, drawing of the ray diagram, remember students, that is going to play a very vital role in solving of the numerical problems also, and as well as explicitly it can be asked in your board examination ki bhaiya ray diagram bana ke dikhao. To tum logon ko ray diagram banana bahut zaruri hai, aana chahiye. Is diagram mein main fir se ek bar bata dun, ye curved surface hai, dekh sakte hai ye curved surface, aur ye curved surface do medium ko separate kar raha hai, ek rarer mu1 aur ek denser mu2. ये पोल है उस कर्व सरफेस का। इमेजिनरी सर्किल को अगर मैं कंप्लीट कर देता तो इस इमेजिनरी सर्किल का ये सेंटर बन जाता, तो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर हो जाएगा। ये जो पॉइंट ओ रखा हुआ है, दैट इज द ऑब्जेक्ट, पॉइंट ऑब्जेक्ट प्लेस ऑन टू द ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस। सेंटर ऑफ कर्वेचर को मैंने सी से डिनोट कर दिया है,
पोल को मैं पी से डिनोट कर देता हूं बच्चों, और अब हम लोग इस बात को सीखते हैं कि किस तरह से हमें कोई भी रे डायग्राम ड्रॉ करना है फॉर एनी कर्व्ड सरफेस। तो बच्चों ऑब्जेक्ट से तुम पहली एक रे चलाओगे जो कि ऑब्लिकली इंसिडेंट हो रही होगी। तो ये पहली रे मैंने चलाई है और ये क्या कर रही है, ऑब्लिकली इंसिडेंट है, ये किसी एंगल पे जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस से और कर्व सरफेस को जाके हिट करती। तो पहली रे जो हम बनाते हैं रे डायग्राम के लिए वो रे ऑब्लिकली इंसिडेंट रे होती है, और ये जिस पॉइंट पे जाके स्ट्राइक कर रही है कर्व सरफेस को उस पॉइंट को मैंने ऑलरेडी एन से डिनोट कर रखा है। क्लियर है, इतनी बात समझ में आ गई सर। अब अगर तुम देखो ये रे तो ऐसे चली, और अगर मीडियम चेंज नहीं होता यानी अगर ये रेयर से डेंसर नहीं बनता तो ये रे ऑफ लाइट इसी डॉटेड पाथ के अलोंग कंटिन्यू हो जाती। सो दिस वुड हैव बीन द पाथ ऑफ आर इंसिडेंट रे। कब? व्हेन द मीडियम वुड हैव नॉट चेंज्ड। दैट्स द फर्स्ट थिंग यू शुड अंडरस्टैंड। नाउ सिंस द मीडियम हैज चेंज्ड, मीडियम तो चेंज हो गया, किस तरह के मीडियम से किस तरफ के मीडियम में गए थे? रेयर टू डेंसर। रेयर टू डेंसर, डेंसर की तरफ गई डेंसर। तो जब रे रेयर से डेंसर की तरफ जाती है तो किधर की तरफ बेंड करती है रे? टुवर्ड्स द नॉर्मल। अब मुझे जरूरत होगी टुवर्ड्स द नॉर्मल को डिफाइन करने की। तो नॉर्मल पहले डिफाइन करें। नॉर्मल कैसे बनाते थे बच्चों? भाई पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से सेंटर ऑफ कर्वेचर को जोड़। तो मैं एन से सी की तरफ जोड़ती हुई एक लाइन को अगर ड्रॉ कर दूं बच्चों तो ये लाइन क्या बन जाएगी? ये लाइन नॉर्मल टू द सरफेस हो जाएगा। क्लियर हो गई बात? अब रे ऑफ लाइट को इसके तरफ जाना था लेकिन ये जा तो पाएगी नहीं, इट विल बेंड टूवर्ड्स द नॉर्मल। सो आई हैव टू शो द बेंडिंग टूवर्ड्स द नॉर्मल। तो देखो इधर ना जाके रे किधर की तरफ बेंड कर गई अपने पाथ से, टूवर्ड्स द नॉर्मल बेंड कर गई ना, नॉर्मल की तरफ झुक गई ना। यस सर। क्लियर है इतनी बात? क्लियर है सर। यस सर। सो इट हैज बेंड टूवर्ड्स द नॉर्मल, और ये जो रे ऑफ लाइट अब तुम्हें मिल रही है ये रे ऑफ लाइट क्या कहला रही है? रिफ्रैक्टेड रे ऑफ लाइट। यस सर। रिफ्रैक्टेड रे ऑफ लाइट जहां पर प्रिंसिपल एक्सिस को कट करेगी बच्चों उस पॉइंट पर इमेज फॉर्मेशन होगा, लेकिन इमेज बनाने के लिए तुम्हें दो रेस चाहिए होती हैं। तो अब मैं जो दूसरी रेस लूंगा वो पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस चलाऊंगा, इस प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल चलाऊंगा। क्यों? क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस इज ऑलवेज नॉर्मली नॉर्मल टू द कर्व सरफेस। देखो ये जो पॉइंट पी और सी इनको ज्वाइन कर रही है ना लाइन, सो दिस विल बी माई नॉर्मली इंसिडेंट रे। ये रेड कलर की जो मैंने रे बनाई है ये कौन सी रे है? ये है नॉर्मली इंसिडेंट रे, and normally incident ray will go undeviated. तो most of the time हम इस normally incident ray को कई बार बनाएंगे और कई बार नहीं भी बना के दिखाते हैं, लेकिन basically as a good student you should always draw this normally incident ray. और जहां पर ये ऑब्लिकली इंसिडेंट रे की रिफ्रैक्टेड रे और जहां पर नॉर्मली इंसिडेंट रे की रिफ्रैक्टेड रे मीट करेगी उस पॉइंट पे तुम्हारी इमेज लोकेट हो जाएगी। तो दैट इज द दीज आर द टू रेज, वन बीइंग ऑब्लिकली इंसिडेंट रे एंड अदर बीइंग द नॉर्मली इंसिडेंट रे। यू टेक दीज टू रेज एंड देन यू लुक वेयर दीज टू रेज कट ईच अदर और इंटरसेक्ट विथ ईच अदर, दैट इज द पॉइंट वेयर द इमेज इज गोइंग टू बी located for us. अब कई बार क्या होगा किताबों में क्या होता है ये normally incident ray नहीं दिखाते हैं। क्यों? क्योंकि वो principal axis के parallel चल रही होती है, इसलिए simply way में कह दिया जाता है भाई जहां पर refracted ray principal axis को cut कर रही है उस point पर image बन जाती है। But that is a wrong way. You should understand that's not what is happening. It is the normally incident ray which is then intersecting with the obliquely incident refracted ray. That is the point where the image formation takes place. I hope this point is clear to all of you. Now let us mark certain angles, बच्चों. Angle of incidence तुम्हें मालूम है? किसके किसके बीच का angle होता है? Normal to the surface और incident ray. Normal और incident ray.
तो ये नॉर्मल टू द सरफेस है yes, और इंसिडेंट रे, इनके बीच का ये एंगल एंगल ऑफ इंसिडेंस कहलाएगा, जिसको मैंने ब्लू ये ग्रीन कलर के मार्क से मार्क कर रखा, इसको एंगल आई, आई से डिनोट करेंगे बच्चों एंगल ऑफ इंसिडेंस। और अब एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन क्या होता था, नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड रे, नॉर्मल और रिफ्रैक्टेड, तो ये नॉर्मल रहा और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का एंगल ये बना, जिसको मैं रेड कलर के एरोस उससे दिखा रहा हूँ, रेड कलर के आर्क से दिखा रहा हूँ, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन आर्क दिख रहा है ना लोगों को, तुम लोगों को? यस सर। अब तीन और बड़े इंपॉर्टेंट एंगल है, एक है अल्फा, दूसरा है बीटा और तीसरा है गामा। अल्फा कौन सा होता है? अल्फा एंगल होता है प्रिंसिपल एक्सिस और इंसिडेंट रे के बीच का एंगल। तो ये प्रिंसिपल एक्सिस है बच्चों और ये इंसिडेंट रे है, तो प्रिंसिपल एक्सिस और इंसिडेंट रे के बीच के एंगल को क्या कहा है मैंने, अल्फा। तो इसको ध्यान रखना, अल्फा कौन सा एंगल है, प्रिंसिपल एक्सिस और इंसिडेंट रे के बीच का। इसी तरह से प्रिंसिपल एक्सिस और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का जो एंगल है उसको कहते हैं बीटा, ठीक बात है, वो बन जाएगा तुम्हारा बीटा। प्रिंसिपल एक्सिस और रिफ्रैक्टेड रे के बीच का एंगल इज बीटा, क्लियर बच्चों? और प्रिंसिपल एक्सिस और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बीच का एंगल, या प्रिंसिपल एक्सिस और नॉर्मल के बीच का एंगल, प्रिंसिपल एक्सिस और नॉर्मल जो तुमने ड्रॉ किया था उसके बीच का जो एंगल है उसको हम डिनोट करते हैं गामा। तो ये गामा, क्लियर है? तो ये और इंपॉर्टेंट एंगल है अल्फा, बीटा एंड गामा, और दो वो एंगल ऑफ इंसिडेंस एंड एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन। यू शुड बी एबल टू रिकलेक्ट देम ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ डेरिवेशन। नाउ देयर इज समथिंग व्हिच वी कॉल एज अपर्चर, अपर्चर ऑफ अ कर्व सर्फेस। हाउ टू गेट द अपर्चर ऑफ द कर्व सर्फेस, वेन एवर वी ड्रॉप अ परपेंडिकुलर, बच्चों देख रहे हो यहां पर हमने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया एन से एन से एफ तक। ये जो परपेंडिकुलर ड्रॉप करता हूं मैं, इस परपेंडिकुलर लाइन को अगर मैं एक्सटेंड करते हुए ले जाऊं तो ये कहलाता है अपर्चर ऑफ द कर्व सर्फेस। तो एन एफ एक्सटेंडेड वेल बियॉन्ड is going to define the aperture of the curved surface. अब इस perpendicular जो मैंने drop किया इसका जो foot आया है, ये चूंकि perpendicular ये foot है, तो ये foot भी बड़ा important role play करेगा। तो ये ध्यान रखना, aperture कैसे drop obtain करते हैं, by dropping a perpendicular from any point on the curved surface to the principal axis and extended little beyond and extended well beyond. ठीक बात है बच्चों? Now there are certain assumptions. इस assumptions में हम लोग पूरा curved surface का discussion and derivations को लेके आएंगे। सबसे पहला assumption क्या हम लोग लेके चल रहे हैं, वो है कि जो object आपने principal axis के ऊपर place किया है, ये object हमेशा point object होगा। ये किसी तरह का erect या कोई size का object नहीं, it is always going to be the point object. That's going to be our first assumption. सेकेंड, जो तुम्हारा अपर्चर है कर्व सरफेस का बहुत स्मॉल है, और इस वजह से पॉइंट पी और पॉइंट एफ ये एक कोइंसिडेंट पॉइंट है और इनके बीच में कोई भी दूरी नहीं है बच्चों। तो ये हमारा सेकेंड बहुत इंपॉर्टेंट अजम्पशन है कि अपर्चर इज वेरी स्मॉल सो दैट द पॉइंट पी एंड पॉइंट एफ बिकम्स कोइंसिडेंट पॉइंट, एक दूसरे को कोइंसाइड कर रहे हैं, वो ऐसे डिस्टेंस पे दिखाई नहीं देते। ये बात को ध्यान में रखना, इंपॉर्टेंट अजम्पशन ये होगा हमारे लिए। सो दीज आर द फर्स्ट टू अजम्पशन, एज आई जस्ट नॉट टोल्ड यू, ऑब्जेक्ट प्लेस्ड ऑन द प्रिंसिपल एक्सिस इज गोइंग टू बी द पॉइंट ऑब्जेक्ट, दैट्स द फर्स्ट अजम्पशन दैट वी हैव टेकन इनटू कंसीडरेशन। द सेकंड अजम्पशन दैट वी हैव टेकन इज दैट अपर्चर ऑफ द कर्व सरफेस इज गोइंग टू बी स्मॉल सो दैट द पॉइंट पी एंड पॉइंट एफ आर नाउ कोइंसिडेंट पॉइंट, एक दूसरे को कोइंसाइड कर रहे हैं। और जो तीसरा अजम्पशन है बच्चों, वो है कि जितने भी एंगल्स आपने मार्क किए हैं या कोई भी एंगल जो रे ऑप्टिक्स में बनेंगे, वो सारे के सारे एंगल्स बहुत स्मॉल होंगे, और चूंकि एंगल्स स्मॉल है इसलिए तुम एक अप्रोक्सीमेशन ट्रिग्नोमेट्री का यूज कर लोगे कि थीटा इज अप्रोक्सीमेटली गोइंग टू बी साइन थीटा इज अप्रोक्सीमेटली गोइंग टू बी इक्वल टू टैन थीटा। तो जहां कहीं भी साइन थीटा आएगा उसको हम अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू थीटा कर देंगे, जहां कहीं भी टैन थीटा आएगा उसको अप्रोक्सीमेटली थीटा कर देंगे। तो मैं इस प्रॉपर्टी का डेरिवेशन में बहुत ज्यादा इस्तेमाल करूंगा। तो ये भी अजम्पशन हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा कि ऑल द एंगल्स आर गोइंग टू बी वेरी स्मॉल, हेंस द अप्रोक्सीमेशन साइन थीटा
is approximately equal to theta, or tan theta is approximately equal to theta, are all going to hold good. So these are the assumptions on which we are going to now derive Snell's law for refraction at curved surfaces. Is that clear to all of you? Yes, sir. Now, this is what we are going to do on the next turn. Till this point, any confusion, anything that you wish to ask, you can ask me. Ye isme aata hai. Achha, now, remember, if the object is placed at infinity, so you should always remember, when the object is placed at infinity, the rays which are going to come, they would always come parallel to the principal axis. And if the rays are moving parallel to the principal axis, you should understand the rays are going to meet at infinity. Now, this is not assumption. This is the law. This is the rule. कि अगर object infinity पर रखा हुआ तो उससे जो rays आएंगी parallel to the principal axis आएंगी. और अगर कोई ray parallel to the principal axis जा रही है तो कहाँ जाएगी? वो हमेशा infinity पे जाकर meet करेगी. क्लियर हो गई बात? क्लियर हो गई सर. आगे चल के मैं तुम्हें साइन कन्वेंशन सिखाऊंगा, कोऑर्डिनेट साइन कन्वेंशन. अभी मैं थोड़ा सा हिंट देता हूं कोऑर्डिनेट साइन कन्वेंशन होता क्या है. ये जो पोल है बच्चों, ये पोल विल एक्ट एज ए ओरिजिन फॉर मी. कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का ओरिजिन जैसे होता था ना, तो ये पोल हमारा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का की तरह ओरिजिन हो जाएगा. ऑब्जेक्ट हमेशा मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे रखा जाएगा. ठीक बात है बच्चों? ऑब्जेक्ट को कैसे प्लेस करना है? लेफ्ट हैंड साइड पे प्लेस ही करना है. तो अब हमें सारे चल रही मेरी क्लास, हमें सारे डिस्टेंसेस पोल से मेजर करने होंगे. ठीक है, पोल से अगर मैं लेफ्ट की तरफ जाऊंगा, ऑल द डिस्टेंसेस आर टू बी मेजर्ड फ्रॉम द पोल. पोल से अगर मैं लेफ्ट की तरफ जाऊंगा बच्चों, तो उस डिस्टेंस को नेगेटिव साइन के साथ लिखूंगा. क्लियर रहेगी बात? यह ध्यान देना, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं. यस सर. पोल इज गोइंग टू एक्ट एज अ ओरिजिन ऑफ द कोऑर्डिनेट एक्सिस. फ्रॉम द पोल, इफ वी मूव ऑन टू द लेफ्ट हैंड साइड, ऑल द डिस्टेंस विल बी रिटन विद अ नेगेटिव साइन. फ्रॉम द पोल, इफ वी मूव टुवर्ड्स द राइट साइड, ऑल द डिस्टेंसेस विल बी रिटन विद अ पॉजिटिव साइन. सो दिस इज व्हाट वी आर गोइंग टू यूज एज अ कोऑर्डिनेट साइन कन्वेंशन. आई एम गोइंग टू कम बैक ऑन टू दिस कोऑर्डिनेट साइन कन्वेंशन लेटर आफ्टरवर्ड. But that should come into your head at the present time. There's something which is known as coordinate sign convention also. All this clear to all of you?